हेलो गाइस, वेलकम टू एसी टेक। मैं शैलेंद्र शेखावत एसी टेक के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत कर रहा हूं। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो में जो वीडियो है ये एकदम नए टेक्नीशियंस के लिए है जो इस सीजन से काम चालू करने वाले हैं। क्योंकि इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि एसी के जो ऊपर केसिंग होती है उसकी वो किस तरह से ओपन की जाए, क्योंकि ये बहुत डिफिकल्ट होता है स्टार्टिंग में जो काम सीख रहे हैं उनके लिए। ये हमें भी दिक्कत हुई थी, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं तो इस वीडियो में बने रहिए, और इस चैनल पे भी अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस चैनल पे मैं रेफ्रिजरेशन, एयर कंडीशनिंग रिलेटेड वीडियोस डालता रहता हूँ, प्रैक्टिकल और थ्योरी। तो आज की जो वीडियो है ये प्रैक्टिकल होने वाली है। आप मेरे पीछे शायद देख सकते हैं मैंने एसी रखा हुआ है, तो वो एसी हम नीचे रखा हुआ है, इसीलिए जरा मुझे बताने में और आपको समझने में आसानी होगी। तो चलिए बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर और देखते हैं किस तरह से जो केसिंग है हम ओपन करेंगे और आगे का जो सर्विस है वो किस तरह से की जाती है। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। तो फ्रेंड्स, ये है गोदरेज का 1 टन का यूनिट है। अलग अलग एसीज में अलग अलग तरह के फिटिंग होते हैं। 2 टाइप के फिटिंग होते हैं जो ऊपर की केसिंग है उसकी। तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे, ओके, तो यहाँ पे गैप नहीं है। मतलब ये जो पूरी केसिंग है ये सिंगल पीस है, यानी इसके साथ ही ये पूरी बाहर निकलने वाली है। ओके, किसी किसी में क्या होता है यहाँ पे गैप होता है, तो ये जो पीस है नीचे का पीस है ये वॉल पे रह जाता है, और ये ऊपर का जो पीस है ये बाहर आ जाता है। तो ये आपको देखना है, पहले देख लेना है आपको कि किस तरह से ये ओपन होगी। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं जैसे बिल्कुल भी गैप नहीं है, मतलब ये सिंगल पीस है, ये पूरा का पूरा बाहर आने वाला है। तो इसमें हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, जो फ्लैप है इससे निकाल देंगे बाहर। ओके, फ्लैप निकालने के लिए आप देख सकते हैं फ्लैप के एक पॉइंट यहाँ है, एक यहाँ है। किसी के अंदर प्रेस फीट आता है, यहाँ से आप प्रेस कीजिए, यहाँ से वो पिन बाहर आ जाएगी और इजीली ये फ्लैप निकल जाएगा। और एक यहाँ है। तो सबसे पहले आपको कौन सा निकालना है, सेंटर वाला निकालना है, ताकि ये टूटे नहीं, क्योंकि फ्लैप एक बार अगर टूट गया तो फिर मिलना मुश्किल हो जाता है मार्केट में। तो सबसे पहले हम लोग ये फ्लैप निकाल देंगे। ओके, तो फ्लैप को निकालने के टाइम पे आपको यहाँ से प्रेस करना है। ओके, ये एंगल ऐसा प्रेस करके फ्रेंड्स आप देखिए अभी मैं किस तरह से इसे ओपन करता हूँ। तो सबसे पहले आप ये ऐसे कर दीजिए इसको, और इसको बाहर की तरफ खींचिए, क्योंकि ये प्लास्टिक है, थोड़ी दिक्कत होती है निकालने के लिए। ओके, इसे आप बाहर की तरफ खींचेंगे और इसे ये देखिए अब मैं किस तरह खींच रहा हूँ इसको बाहर की तरफ, और ये इस तरह से निकल जाएगा। ओके, तो ये प्लास्टिक का जो बूश है ये इसके अंदर ही रह गया। किसी किसी में ऐसा होता है कि यहाँ से आप बूश को प्रेस कीजिए, वो बूश निकल जाएगा और ये जो पीस है ये बाहर इजीली आ जाता है। तो अब इसके बाद क्या करना है आपको, मैं आपको कैमरा थोड़ा पीछे लेके दिखाता हूँ। ओके, तो अब ये देखिए इस तरह से निकल गया सेंटर से। अब इसके बाद आपको है ना ये कॉर्नर का निकालना है। जो मोटर कॉर्नर का है वो नहीं निकालना है आपको, दूसरे एंड का ये निकालना है। तो ये पीस में आप एक बार ये निकलने के बाद इजीली वो निकलने का हो जाता है। देखिए अभी ये निकाला, तो सेंटर से आप खींचेंगे तो ये बाहर आ गया यहाँ से, और फिर एकदम एंड में आप मोटर का जो है वो निकाल दीजिए। क्योंकि मोटर के इसकी में आप देख सकते हैं यहाँ पे एक स्लॉट होता है। ओके, हेक्सागोनल एलन की के जैसा स्लॉट है, तो ये टूटने के काफी चांसेस होते हैं। ओके, ये देखिए ये फ्लैट है दूसरे कॉर्नर का, तो ये जो कॉर्नर है यहाँ पे फ्लैट है, और जो मोटर का कॉर्नर है यहाँ पे ये हेक्सागोनल यहाँ पे दिया हुआ है, ताकि जो मोटर में इसमें फिक्स हो जाए। तो ये हो गया हमारा फ्लैप ओपन हो गया है अभी इस तरह से। इसके बाद में हमें जो ऊपर का कवर है ये ओपन करना है, और फिल्टर हम इसका निकाल लेंगे। तो ये ओपन करने के लिए आप साइड में देख सकते हैं, यहाँ पे एसीज में यहाँ पे ओपन करने के लिए जगह दी होती है, दोनों साइड में होता है ऐसा। ओके, तो यहाँ पे आप दोनों साइड से पकड़ के दोनों हाथ आप लगा लीजिए, ताकि इजीली वो ओपन हो जाए। अभी मेरे हाथ में कैमरा है इसीलिए मैं दोनों साइड नहीं लगा पाऊंगा, और यहाँ पे इजीली आप इसे ऐसे ओपन कीजिए। ओके, ये देखिए अभी मैंने ये थोड़ा ओपन कर दिया यहाँ से, मैं दूसरे हाथ से यहाँ से कर देता हूँ। आप दोनों हाथ से दोनों साइड से कर सकते हैं, और फिर धीरे धीरे आप इसको उठाइए ऊपर, क्योंकि क्या होता है कि एसी नहीं होने की वजह से जो प्लास्टिक के लॉक्स रहते हैं वो टाइट रहते हैं, थोड़ी दिक्कत होती है कई बार खोलने में। ओके, अब आप देख सकते हैं अब ये जो है एसी ओपन हो चुका है। ओके, ऊपर की केसिंग, अभी इसमें से आप फिल्टर निकाल सकते हैं इजीली। ओके, फिल्टर हम नीचे रख देते हैं दोनों निकाल के। अगर आपको दिक्कत है तो आप ये वाली फिटिंग भी खोल सकते हैं, यहाँ से अगर आप इसको प्रेस करेंगे तो ये फिटिंग निकल जाएगी। और अगर आपको दिक्कत नहीं है, ये फिटिंग की आपको निकालने की जरूरत नहीं है। अगर एसी के ऊपर, अगर एसी ऐसे वॉल पे लगा हुआ है और आपको ऊपर जगह है, अप्रोक्स जगह है, तो आप इजीली इसे निकाल सकते हैं। ओके, तो इसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए ये
परफॉर्म करने के लिए हमें एक स्क्रू ड्राइवर भी चाहिएगा, तो मैं स्क्रू ड्राइवर ले लेता हूँ और फिर हम लोग इसे जो ओपन करते हैं। ओके, नॉर्मली ऐसी चीज में क्या होता है, नॉर्मली ऐसी चीज में यहाँ पे एक, यहाँ पे दो, यहाँ पे 3 स्क्रूज होते हैं। ओके, और वो प्लास्टिक की एक फिटिंग के अंदर होते हैं, तो आप टेस्टर की मदद से वो प्लास्टिक ओपन करके फिर वो स्क्रू खोल दीजिए। लेकिन ये जो यूनिट है ये सिंगल, जैसा मैंने आपको बताया सिंगल पीस है, इसमें वो फिटिंग नहीं आती है नॉर्मली। ओके, यहाँ पे नीचे स्क्रूज नहीं आते हैं, यहाँ पे नीचे 3 स्क्रू नहीं आते। इसके अंदर जो स्क्रू ऊपर ही आते हैं, जो फिलिप्स के स्क्रू है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पर है स्क्रूज। ये देखिए 1 2 3, ये 3 स्क्रू है और ये डिस्प्ले अपने ओपन करना पड़ेगा, इसकी वजह से वो फिर जो डिस्प्ले है, नहीं तो वो हम खोलेंगे तो वो पीसीबी में से निकल के आ जाएगा बाहर। ओके, तो सबसे पहले हम लोग जो है स्क्रू ये ओपन कर लेते हैं स्क्रू ड्राइवर की मदद से। मैं कैमरा साइड में रख के फिर खोलने की कोशिश करता हूँ ताकि जल्दी खुल जाए। ओके, इसके बाद वाली वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि किस तरह से इसकी जो मोटर है या पीसीबी है वो किस तरह से निकाला जाए। ओके, तो स्टेप बाय स्टेप हम चलेंगे। तो सबसे पहले हम कवर खोल लेते हैं इसका कि किस तरह से कवर खोलना है। ओके, तो यहाँ से भी आप इससे भी खोल लीजिए, ये जो बॉक्स है यहाँ से हम इलेक्ट्रिकल पैनल एक्सेस कर सकते हैं। एसी का जो इनपुट और आउटपुट है एसी का, आप देख सकते हैं ये। ओके, तो ये एसी की जो इंस्टॉलेशन की वीडियो है मैंने 1 साल पहले बनाई थी। अभी हम लोगों ने जो शिफ्टिंग की है इसीलिए एसी नीचे ही रखी हुई है, तो इसीलिए मैंने आपको नीचे ही बताना सही समझा। तो अभी आप देख सकते हैं ये जो वायर है ये अंदर गया हुआ है, डिस्प्ले का वायर है। काफी एसीज में यहाँ ये पोर्शन पे होता है डिस्प्ले, काफी में यहाँ पर होता है और कई जगह पर ये जो केस है इसके अंदर होता है। कुछ मॉडल्स में यहाँ भी होता है डिस्प्ले। ओके, तो आप देख लीजिए डिस्प्ले कहाँ पर है और उसका जो है ऐसी पिन आती है बीच में। ओके, तो ये आपको ओपन करनी पड़ेगी कनेक्टर, इसका जो ओपन कीजिए और ये जो है डिस्कनेक्ट हो जाएगा। अभी मैं डिस्कनेक्ट कर देता हूँ एसी में से। ये इस तरह से दबा के हम इजीली इसको डिस्कनेक्ट कर देते हैं। तो अभी पैनल और ये दोनों चीज डिस्कनेक्ट हो चुकी है। ओके, तो हमने ये स्क्रू भी ओपन कर दिए, ये भी डिस्कनेक्ट हो गया। अभी हमारा काम क्या बचा है, इसे ओपन करने का। तो इसमें हम ओपन करते हैं। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ इसके लॉक्स किस तरह से होते हैं। ओके, बैक साइड में थोड़ी टेबल सरका देता हूँ, इजी पड़ेगा आपके लिए। ओके, तो आप देख सकते हैं ये पूरा पैनल ओपन होने वाला है। तो आप देख सकते हैं जो एसी है, ये एसी ऐसा है। इसके बैक साइड में आप देख सकते हैं 3 लॉक होते हैं। तो ये लॉक कैसा है आप देखिए, ऊपर आया हुआ है, एक यहाँ पर है और एक ये कॉर्नर पे। तो ये एसी जब नॉर्मली हमें ऊपर ऐसे लगा होता है, साइड पे लगा होता है, तो वो लॉक्स दिखते नहीं है, तो वो दिखाना भी आपको मुश्किल हो जाता है। इसलिए ये एसी नीचे है, इसीलिए मैं आपको दिखा पा रहा हूँ इजीली। तो अभी आप देखिए, जब अगर आप साइड पे जाते हैं और इसे निकालना है तो आपको बैक साइड से हाथ डाल के ये जो लॉक है इसे ऊपर उठाना पड़ेगा। इस तरह से देखिए, इस तरह से हम इसको ऊपर उठा लेंगे खाली। ये देखिए अभी ये लॉक में से निकल गया है ना, इसको भी ऐसा ही करेंगे। मेरे एक हाथ में कैमरा है इसीलिए थोड़ी दिक्कत हो रही है। ओके, तो देखिए ये जो लॉक है इस तरह से हम इसे ओपन कर लेंगे। ये देखिए ये लॉक ओपन हो गया। ऐसे ऊपर आप खींचेंगे इसको तो अपने आप इजीली वो लॉक ओपन हो जाएगा। यानी कि ऐसे एसी लगा हुआ है तो आपको ऐसे हाथ डालना है। ओके, यहाँ डाला अपने हाथ और इसको ऊपर खींचिए, बाहर की साइड खींचिए। ऐसे बाहर साइड खींचेंगे आप, जो लॉक है वो कॉर्नर देख लीजिए कहाँ लॉक है, और वहां से ऐसे बाहर की साइड पुल कीजिए तो वो उठ के बाहर निकल जाएगा उसमें से। ओके, तो ये जो तीनों लॉक ओपन हो गए अभी हमारे, तो अब हम एसी को ओपन कर देंगे। अभी मैं ओपन करता हूं, आप देखिए यहां से। ओके, तो तीनों लॉक ओपन हो चुके हैं। अब इसको हम एसी को ऐसे पकड़ेंगे और ऊपर की तरफ खींचेंगे। ओके, यहाँ पे आप देख लीजिए साइड में
कहीं न्यू एसी होती है तो उसमें टेप लगी हुई होती है। ओके, तो टेप की वजह से जल्दी वो ओपन होती नहीं है। ओके, तो ऐसे अभी हम इसको ऊपर की तरफ खींचेंगे तो यहाँ पे भी अंदर प्लास्टिक्स के लॉक्स होते हैं अंदर। ओके, तो वो प्लास्टिक के लॉक्स भी कई बार दिक्कत देते हैं निकलने के लिए। ये देखिए, तो अभी हमने एसी ओपन कर लिए, इसे हम आप बाहर के साइड खींचेंगे तो इजीली वो ओपन हो जाएगी। अभी हम ये जो वायर है ये फिर भी बीच में आ रही है तो इसको ये पॉकेट से निकाल देते हैं हम। ओके, इजीली। ओके, हाँ, अभी देखिए जो एसी है ये ओपन हो चुकी है। ओके, तो ये जो कवर है ये हमारा निकल चुका है। आपने देखा ये जो कवर हमने निकाल दिया है। इसके बाद में ये वाला पैनल है नीचे ही रह गया। ओके, तो आप यहाँ से अभी ब्लोअर इजीली क्लीन कर सकते हैं, है ना। और जो है कॉइल का आपको एक्सेस मिल गया है पूरा क्लीन करने के लिए। थोड़ी कॉइल यहाँ से खराब हो रखी है एसी की, इसको सर्विस करेंगे। ओके, और इसके बाद में है ये पीसीबी। तो अभी आपको पीसीबी के लिए भी एक्सेस मिल गया है कि किस तरह से पीसीबी ओपन करना है, बाहर निकालना है। और बैक कॉइल इंपॉर्टेंट है। अब देखिए बैक साइड में यहाँ पे देखिए ये जो एरिया है ये है बैक कॉइल का एरिया है। ये कॉइल को भी सर्विस करते टाइम आपको क्लीन करना है क्योंकि यहाँ से सबसे ज्यादा एयर जो है एसी सक करता है, उसके बाद में आगे से करता है। तो ये बैक एरिया काफी जन छोड़ देते हैं, यहाँ से बहुत डस्ट रहता है एसी में तो दिक्कत आती है। देखिए ये 3 लॉक है, ये 1, ये 2 और ये तीसरा लॉक। ओके, तो ये 3 लॉक है एसी के। इस तरह से ये एसी ओपन करते हैं। तो चलिए अभी हमने इसे ओपन तो कर लिया, फिर से एक बार इसे फिट कर लेते हैं ताकि आप किसी के यहाँ पे जाए तो खाली ओपन करना ना है, ओपन और क्लोज दोनों करना पड़ता है। तो चलिए दोस्तों इसे बंद भी कर देते हैं। ओके, तो देखिए अभी ये जो पैनल है हमने वापस ले लिया इसी तरह से, और इसे सीधा ही आप इसके ऊपर सीधे जाने दीजिए अंदर। ओके, यहाँ तक सीधे तक जाने दीजिए। आप जो साइड पे है वहां पे लगा दीजिए सीधा ऐसे ही। और फिर बैक साइड में ये जो दोनों कॉर्नर है यहाँ से दबाइए उसको। यहाँ से दबाने के बाद अभी आपने आवाज सुनी है, यानी वो लॉक लग गया है। इसका जो बैक साइड के लॉक है वो लग गए हैं। देखिए अभी ये एक लॉक नहीं लगा, इसे आप हाथ से करेंगे, उसको दबाएंगे बैक साइड में तो इजीली वो लॉक लग जाएगा। दोनों तीनों लॉक लग गए। ओके, आप देख सकते हैं पीछे बैक साइड में हमने लेके जाके दिखाता हूँ आपको। तो चलिए बैक साइड से मैं आपको जाके दिखा देता हूँ कि इसके जो लॉक है वो किस तरह से लग गए हैं। तो देखिए जो लॉक है ये अभी ऊपर आ गया है, यानी लॉक लग गया है, ये वापस निकलेगा नहीं। ओके, इस तरह से इसके आप फिट कर दीजिए, एकदम इजी मेथड है ये। ओके, ओके, तो ये एसी हमने बैक साइड से खोला था, जो पीछे से हमने ऐसा उठा के फिर निकाला है। लेकिन जो इस एसी में ये जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ये हाफ ही पोर्शन बाहर आता है, वो एसी आपको यहां से उठा के खोलना पड़ता है। ओके, वो बैक साइड से खोलने में जरा दिक्कत होती है, तो इसीलिए अगर वो आप यहां से ऐसे उठाएंगे ऊपर तो बेटर रहेगा। लेकिन ये वाला एसी जो है जिसके अंदर पूरा फिटिंग अभी हमारा ये बाहर निकला था, ये पूरा फिटिंग जो है बाहर निकला था। ओके, तो ये फिटिंग के लिए आप ऊपर उठाइए और वैसे वाले फिटिंग के लिए आप वैसे आगे से बाहर कीजिए। ओके, तो ये जो ब्रैकेट ये हमने लगा दिया है इसके ऊपर, तो अभी हम 3 स्क्रू लगा देंगे, ये पिन लगा देंगे और ये जो है फ्लैप वापस लगा देंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम लोग ये जो एसी है इसका बॉक्स ओपन कर सकते हैं। तो गाइज इस तरह से आप एसी का बॉक्स ओपन कर सकते हैं और उसकी सर्विसिंग या जो भी काम है आपको वो कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं और मैं आशा रखता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय एंड हैव अ नाइस डे।